फाइनली द वेट इज ओवर आफ्टर 13 लॉन्ग ईयर्स। मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि जब मैंने यूट्यूब के बारे में सोचा भी नहीं था, तब से मेरा एक ड्रीम था कि मे बी वन डे आई विल ओन दिस। हाँ जी, हमने ले लिया है ड्रोन। वो है DJI का मिनी 4 प्रो। इट वाज अ ड्रीम ऑफ माइन। 13 साल पहले मिनी 4 प्रो आई डोंट थिंक रिलीज हुआ था, बट तब से मेरा एक मन था 13 साल पहले कि भाई कभी ना कभी जिंदगी में एक तो ड्रोन मैं लूंगा। मेरा मन था कि ऊपर से भाई कैसा लगता है चीजें देखने, वही क्यूरियोसिटी बचपन से था। जब से ड्रोन के बारे में मैं जाना था तब से। तो फाइनली वी हैव अ ड्रोन नाउ। हालांकि अनबॉक्सिंग मैंने इसका ऑलरेडी कर दिया है, तो ये कुछ है उसका बैग। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या क्या मिलता है। पहले हम लोग देखेंगे इसका जो मिनी कंट्रोलर है, जो कुछ ऐसा दिखता है। ये विथ स्क्रीन आता है। ये RC2 है और DJI Mini 4 Pro दो वेरिएंट में आता है। वन इज द स्टैंडर्ड मोड एंड द अदर वन इज फ्लाई मोर कॉम्बो। हमने लिया है फ्लाई मोर कॉम्बो और मैंने लिया है प्लस बैटरी के साथ। जो कंपनी क्लेम करता है दैट इज ये 45 मिनट फ्लाई करेगा, बट मैं रियल टाइम पे इसको फ्लाई करके देख चुका हूँ। मुझे फ्रॉम 100% to 20% अप्रोक्स 30 मिनट्स ईच बैटरी से मेरे को मिला। अभी आता है ये बैटरी हब, जहाँ पे तीनों प्लस बैटरीज है। तो ये रहा DJI Mini 4 Pro। अब इसका पिक्चर क्वालिटी कैसा क्या आया है, ये जानने के लिए और ये देखने के लिए वीडियो में आगे बने रहिए। मैं रियल टेस्ट फुटेज आप सबके साथ शेयर करना चाहता हूँ, एंड ऑल्सो कमेंट बॉक्स में आके बताइएगा जरूर कि कैसा लगा आप लोग। चलिए डायरेक्टली वीडियो में आगे बढ़ते हैं और क्या कैसा क्या फुटेज आता है वो भी थोड़ा देख लेते हैं।